सोचिए जिस सिरप से बच्चे की खांसी ठीक होनी चाहिए थी वही सिरप ने उसकी सांसें छीन ली। मध्य प्रदेश में एक कप सिरप बना मौत की बोतल। जी हाँ दोस्तों, कोल्ड्रिफ नाम के इस कप सिरप में मिला था डाइथिलीन ग्लाइकोल। यह एक ऐसा जहरीला केमिकल है जो आमतौर पर इंडस्ट्रियल यूज में काम आता है, जैसे पेंट्स, प्लास्टिक्स और सॉल्वेंट्स बनाने में, दवा में नहीं। बस कुछ ही ml पीने के बाद बच्चों की किडनी फेल, लीवर बंद और फिर जिंदगी खत्म हो गई। इलाज देने वाले हाथों से ही जान चली गई और यही इस केस की सबसे डरावनी सच्चाई है। तो दोस्तों, एक छोटी सी गलती और कई घरों की चिराग बुझ गए। इसीलिए दवा खरीदने से पहले ब्रांड, बैच नंबर और मैन्युफैक्चर जरूर चेक करो। और हाँ, इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो ताकि कोई और कोल्ड्रिफ का शिकार न बने, क्योंकि एक सही जानकारी किसी की जान बचा सकती है और एक गलत जानकारी कितनों की जान ले सकती है।